क्या आप लोग इस वीडियो के देखना पसंद करोगे? नहीं। मुझे पता है भाई आप लोग नहीं कर पाओगे, क्योंकि भाई सबसे पहले नंबर ए मेरा वीडियो देखो। तो भाई लोग आप लोग के प्यार और सपोर्ट से मुझे इस कंपनी से निकाल दिया गया। या भाई क्या आप भी अपने कॉमेडी वीडियो में कुछ इस प्रकार के मीम लगाना चाहते हो तो आप लोग इस वीडियो के शुरू से गौर से देखो, क्योंकि अगर आप लोग एक कॉमेडी वीडियो यूट्यूब या इंस्टा या फेसबुक पे आप लोग चढ़ाते हो, जबले आप लोग के कॉमेडी वीडियो में मीम नहीं रहेगा तब तक आपका कॉमेडी वीडियो ग्रो नहीं होगा, कोई भी देखना पसंद नहीं करेंगे। क्योंकि ये कॉमेडी वीडियो के सबसे ज्यादा एक ट्रिप करता है वो है मीम। अगर आप लोग के कॉमेडी वीडियो में मीम है तो आपका वीडियो रैंक कर सकता है और रैंक करेगा भी। जैसे में आप लोग कोई भी प्लेटफॉर्म पर कोई भी कंटेंट पर चढ़ा सकते हो, जैसे में फेसबुक इंस्टाग्राम या यूट्यूब पर भी चढ़ाते हो, तो आप लोग के कॉमेडी वीडियो में मीम रहना चाहिए। क्योंकि आपका वीडियो जब तक मीम नहीं लगल रहेगा तब तक आपका वीडियो के कोई कॉमेडी वीडियो कोई नहीं कहलाएगा, नहीं उसको देख पाएंगे। तो आज के वीडियो में मैं बात करूंगा प्रोफेशनल से। आप लोग मेरा वीडियो देखे ना कैसे कॉमेडी में मतलब मीम लगा हुआ है, कहाँ कितना मस्त लग रहा था। तो उसी आप लोग के सिखाऊंगा कि अपना वीडियो में कॉमेडी वाला वीडियो में आप कैसे मीम लगा सकते हो पूरा प्रोफेशनल तरीका से, जो आप लोग इजी तरीका से, और आप लोग के ज्यादा टाइम व्यस्त नहीं करेंगे, एकदम डायरेक्ट आप लोग के बताएंगे। उससे पहले आप लोग प्ले स्टोर से VN एप्स डाउनलोड करना होगा, क्योंकि VN एप्स में प्रॉपर तरीका से आप लोग सीख जाओगे सिर्फ एक क्लिक में। आप लोग इस वीडियो के गम लेते हो, पहले नंबर तो स्किप बिल्कुल मत करके देखना, A to Z देखना। आप लोग के चलो मोबाइल स्क्रीन पे ले आके बताते हैं। तो यहाँ से आप लोग इस वीडियो को गौर से सुनना और गौर से देखना, क्योंकि देखो आप लोग अगर कॉमेडी वीडियो एडिटिंग करना चाहते हो तो भाई यहाँ से आप लोग इजी तरीका से सुन लेना। मैं आप लोग के A to Z बता दूंगा, क्योंकि ज़्यादा देरी भी नहीं करूँगा, आप लोग के ज़्यादा लंदी फंदी नहीं बताऊंगा, जो है वो हकीकत बताऊंगा। आप अगर एक बिगिनर हो तो आप लोग को तो भाई 100% बिल्कुल ईजी तरीका से आप लोग सीख जाओगे, क्योंकि ज़्यादा ये वीडियो लंबा नहीं होने वाला है। और आप लोग के एक बार में मैं सिर्फ एक क्लिक में आप लोग के सिखाने वाला हूँ कि अपना कॉमेडी वीडियो आप कैसे एडिटिंग कर सकते हो, मीम कैसे अपना कॉमेडी वीडियो में लगा सकते हो। तो चलो मैं ले चलता हूँ। उसके लिए सबसे पहले नंबर अपना प्ले स्टोर से VN एप्स डाउनलोड कर लेना है। VN एप्स अगर आप लोग नहीं डाउनलोड किए हो तो डाउनलोड कर लेना है प्ले स्टोर से। तो मेरे पास है VN एप्स। तो देखो मैं यहाँ पे अपना VN एप्स को ओपन करता हूँ। VN एप्स को ओपन करने के बाद यहाँ प्लस वाला पे क्लिक करना है। प्लस वाला पे क्लिक करने के बाद न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करना है, कैची वाला पे। आप लोग जिस पे क्लिक करोगे तो चल जाओगे अपना गैलरी में। जैसे मैं अपना गैलरी में आ गया हूँ। यहाँ पे गैलरी में आने के बाद बस आप लोग के कुछ नहीं करना है, अपना वीडियो उठा लेना है, और जो है जौन वीडियो के आप एडिटिंग करना चाहते हो वो वीडियो उठा लेना है। चलो मैं ये वीडियो की एडिटिंग करना चाहता हूँ, मैं इसको उठा लिया हूँ। देखो मैं इसको उठा लिया हूँ, तो आप लोग के सुना दे रहा हूँ। सबसे पहले नंबर देखो मैं इस वीडियो में क्या बोला हूँ, अंत इसमें क्या लगाना चाहता हूँ मैं A to Z। देखो इस वीडियो में भी तो कुछ नहीं है, मैं क्या लगाना चाहता हूँ इसमें मैं आप लोग के दिखाता हूँ। तो देखो मैं इस वीडियो में क्या बोलना चाहता हूँ, अंतिश में क्या कॉमेडी लगाना चाहता हूँ, मतलब मीम क्या लगाना चाहता हूँ। देखो मैं क्या बोला हूँ। तो भाई लोग आप लोग के प्यार और सपोर्ट से मुझे इस कंपनी से निकाल दिया गया, मतलब कंपनी से निकाल दिया गया। तो मैं यहाँ पे मीम लगाते देखता हूँ। अगर आप लोग के बीच में जिसमें भी लगाना है मीम, वहाँ पे यहाँ पे बीच में तो कैंची वाला पे है, इस पे आप लोग क्लिक करके, इस पे आप लोग क्लिक करके कैंची वाला पे क्लिक करके आप लोग यहाँ से कट करके यहाँ पे भी लगा सकते हो। तो मुझे अंतिश में लगाना है, तो मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ। ये प्लस वाला पे क्लिक करने के बाद अपने गैलरी में चल गया हूँ। गैलरी में जाने के बाद मैं जौन मीम मुझे लगाना है वो मीम मैं यहाँ से उठा लेता हूँ आप लोग के। चलो मैं मीम के उठा लेता हूँ। यहाँ पे मीम के उठाने के बाद आप लोग के नेक्स्ट कर देना है। यहाँ पे इस पर नेक्स्ट कर देना है। आप लोग जैसे ही इस पर नेक्स्ट करोगे फिर से चले जाओगे अपना वहाँ पे वीडियो में। तो जैसे ही देखो मैं यहाँ पे नेक्स्ट करता हूँ तो अपने आप लग जाता है। मतलब यहाँ पे आप लोग क्लिक करोगे तो अपना गैलरी में से ले लीजिएगा। गैलरी में आप जैसे ही क्लिक करो तो अपना आ जाएगा। जैसे मैं इस पर आप क्लिक करते हो तो अपना गैलरी में चल जाओगे। आप लोग के वीडियो में वहाँ से अपना जौन मीम आप लोग प्ले स्टोर से पहले नंबर डाउनलोड कर लेना है, या यूट्यूब पे आप लोग बहुत सा मीम होगा तो आप लोग वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। यूट्यूब वगैरह से ऐप से आप लोग अपना मीम के जौन मीम लगाना चाहते हो, जैसा प्रकार के मतलब मौक्सी वाला, हंसने वाला, ये चीज़ है मतलब हंसने वाला सब चीज़ मतलब जैसा है वैसा ले सकते हो। यूट्यूब से डाउनलोड कर लेना। यूट्यूब से डाउनलोड करने के बाद यहाँ पे आप लोग वहीं से प्लस वाला पे क्लिक करके यहाँ से उठा लेना अपना गैलरी में से। चलो मैं आपको वीडियो सुनाता हूँ। ये मेरा मीम लग गया है, तो इसको अच्छा से अगर आप लोग एडजस्ट करना
करना चाहते हो तो एडजस्ट कर लेना। तो मैं ऐसे आखिर में नहीं एडजस्ट करना चाहता हूँ। पहले मेरा वीडियो देखो, यहाँ पे मेरा वीडियो बन के तैयार हो गया। आप लोग के और कुछ भी बताऊंगा, देखो पहले सुनो। तो भाई लोग, आप लोग के प्यार और सपोर्ट से मुझे इस कंपनी से निकाल दिया गया। देखो ये मुझे लगा, मतलब यहाँ निकाल दिया गया। कितना मस्त यहाँ पे बैठा दिया हूँ हंसने वाला। मैं चाहूँ तो यहाँ पे बीच में भी लगा सकता हूँ कुछ, जैसे मैं तो भाई लोग, आप लोग के प्यार और सपोर्ट से चाहो तो हम यहाँ से भी लगा सकते हैं। जैसे मैं इस पर क्लिक करके इस पर क्लिक करूँगा, इस पर क्लिक करेंगे तो अपना जैसे मतलब गैलरी में चल जाओगे डायरेक्ट। अन्यथा इसी के काट के जहाँ पे लगाना है, मतलब यहाँ पे काट देना है। अगर मैं चाहूँ तो इसी वीडियो के इस पर टिपले रहना है और ऐसे करके घसका देना है। तो देखो मेरा बीच में लग गया। जैसे मैं आप लोग सपोर्ट से देखो मेरा बीच में लग गया, मतलब आप लोग जहाँ चाहो तो वहाँ लगा सकते हो। आप लोग ऐसे ही करके अपना वीडियो में मतलब मीम लगा सकते हो पूरा यही तरीका से। आई होप दोस्तों आप लोग के बढ़िया तरीका से समझ आ गया होगा कि अपने वीडियो में मीम कैसे लगाया जाता है। आप लोग अगर आप लोग के मीम पूरा देखना है, मतलब पूरा कॉमेडी वीडियो एडिटिंग करना है फुल वॉच में, तो आप लोग जरूर इस वीडियो के कमेंट में कमेंट करिएगा कि मुझे पूरा एडिटिंग करना है फुल वॉच में। तो मैं एक बड़ा वीडियो दूंगा, क्योंकि एक छोटा वीडियो मैं बनाया हूँ आप लोग के सिर्फ समझाने के लिए और सिखाने के लिए, जल्दबाजी में आप कैसे एडिटिंग कर सकते हो मीम लगा के। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। आई होप इस वीडियो आप लोग के बहुत पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो चैनल के सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करिएगा कि मेरा सबसे पहला वीडियो आप तक प्रेस करे, जो आप लोग देख के उसको मोटिवेट हो और सीख सकें कुछ। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। इतना के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।